Is there anyone present from A2 batch or A3 batch? Yes, sir. How many practicals have you completed? Sir, impact of jet का हुआ है और belt turbine का भी हुआ है. Belt and turbine लिख के हो गया है write ups? हाँ सर. Okay. एक one batch का नहीं हुआ है right? Please reply me. No sir. लिख के नहीं हुआ सर. लिख के एक भी नहीं हुआ है. नॉट इन नहीं नहीं कुछ भी लिख के नहीं हुआ सर. राइट कुछ भी नहीं. ओके ओके थैंक यू सर. ने दिया ही नहीं. हाँ नो इशू नो इशू नो इशू एट ऑल. कोई बात नहीं. नहीं दिया है कोई बात नहीं. हमारे पास है हम देते हैं. कुछ ज्यादा लिखना भी नहीं. डोंट वरी. मैं बस शेयर कर रहा हूँ. दो सेकंड देना मेरे को. A1 बैच का बाकी है राइट? ओके I have just shared you Peltonville turbines reading on your mentors group. Now I am sharing you impact of jet turbines reading on your mentors group. What about A2 and A3 batch? Yes. What about A2 and A3 batch? Have you completed with both the assignments with both the practicals? Write up. So second experiment is left, like readings. अच्छा reading बाकी आए? हाँ sir. Okay. कौन सा बैच आए तू? A2 बैच.
Check your mentors group. I have just shared the reading. Yes, sir. Okay. A1 best student, just listen to my instructions. Please reply me, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Now just listen to my instructions, what I'm announcing you. Those who are from A1 batch, have you gone through the write-up parts? No, sir. Go through your mentors group now. Mentor group pe jao now. No, sir, no. Yes, sir. Mila. Mentors group pe hai, sab kuch hai. A1 batch. Yes, sir. तीन पेज का है इंपैक्ट ऑफ जेट सेकंड जो भेजा मैंने इंपैक्ट ऑफ जेट आई एम टॉकिंग टू A1 बैच ओनली थ्री पेजेस इंपैक्ट ऑफ जेट हैव यू फाउंड दैट लास्ट थ्री पेजेस यस सर ओके दिस आर द रीडिंग्स ऑफ इंपैक्ट ऑफ जेट एक्सपेरिमेंट नाउ यू नीड द राइट अप पार्ट राइट यस सर ओके प्लीज वेट आई एम शेयरिंग दैट ऑल्सो Is it visible? Yes, sir. Okay. Please take the screenshot. Done? Please reply me, yes, sir, done, not done. I just asked you to take this screenshot. Okay. Done, sir. And paste screenshot. Don't write the observation and calculation. You have to write the observation and calculation what I provided to you. That three pages. Okay. Done with the procedure? Yes, sir. Okay. So diagram and procedure. So we have to draw that diagram or this. That diagram is also required and this diagram is also required. This diagram is nothing but the explanation and that diagram is the equipment diagram. Okay. Don't write this observation table. You have to write the observation what I have provided to you. Okay? Yes. Done with this first practical. Experiment number one will be our impact of jet. Any query? No, sir. Okay. Okay. A1 batch. Start writing. Just write down only. Start completing our experiment number one. A1 batch, please continue. Now coming back to A2 batch. A2 batch, are you present? Yes, sir. Have you written the write-ups of Peltonville turbine? Yes, no. Yes, sir, we have written. Okay, you only just require readings, right? Readings and calculation. Whatever readings we have done in the practical, correct? Yes, sir. Have you performed the practical? Have you gone through the practical A2 batch? Yes, sir. Okay. Have you seen what I have showed you on that means live session? Have you gone through that? Yes, sir. Okay. Okay. Then you just require the readings. I have sent you the readings in your mentors group. Please check. Yes, sir. Found? Yes. Please continue. Okay. Complete it today itself. Okay. Now A3 batch students, please say yes. Yes, sir. How many students are of A3? Please unmute yourself. Yes, sir. Students, Irfan Imtiaz. Only one student. Sir, I'm also there. Yes, sir. Acha, Riza. Two students are there of A3 batch? No, sir. Why no? Sir, maybe three. Chatin, Junaid, only three students are of the A3 batch, right? Yes, sir. Then you don't waste your time.
you have already completed with experiment 1 and 2 write-ups, correct? Yes, sir. Okay. Then what you do, take a heading experiment number 3 and just complete the write-ups part. And after this session, we will jumble all the batch 1, batch 2, batch 3 in a particular single session. Brother, aaj ke session ke baad ye sare batches ek saath ho jayenge. Sir? Yes, Ashwat? So practical, sir, two side pe ki one side pe likhna? As you wish, doesn't matter for me. Okay. So if you draw a diagram on the rule pages, it's okay, na then? No issue at all. No issue at all. Our main intention is to be focused on studies. Pages aur wo sab to baat ki baat hai. Means presentation is quite mandatory. But in today's time, जो भी अवेलेबल है सोर्सेस रिसोर्सेस उसके ऊपर काम करना मेन है. ओके, सो नो इश्यू एट ऑल. इसमें सब दिखने का क्या बोल रहे हो आप? यस अक्षय, एक्सपेरिमेंट में सब लिखने का है, थ्योरी प्रोसीजर सब. बिकॉज एट द टाइम ऑफ वाइवाना एक्सटर्नल्स आस्क यू थ्योरी एज वेल एज प्रोसीजर, सो यू शुड हैव सम डेटा अबाउट दैट. ओके, एंड ही मे आस्क यू टू मींस टर्न ऑन योर माइक एंड शो द एक्सपेरिमेंट फाइल ऑल्सो, ही मे आस्क, सो वी शुड बी प्रिपेयर्ड अबाउट दैट. सर A3 बोल रहा, सर कैन यू प्लीज शेयर रीडिंग्स? Which readings? Pelton will turn. We have already shared, na? It is no, present sir. In the group. No, Junaid? No, sir. Achha, Pelton will turbine reading is remaining? Yes, sir. Okay. Means we have taken the readings, correct, na? Haan, sir, reading le liye the, but... Haan, calculation mere baaki tha. Maine bola main karke dunga. Correct, na? Yes, sir. Okay. Please check your mentor group right now. थोड़ा लाइट है बट यू हैव टू मैनेज इन दैट. प्लीज चेक योर मेंटर ग्रुप. सर मिला सर. कंटिन्यू मींस ऑल आर कंप्लीटिंग योर एक्सपेरिमेंट नंबर 2 ओनली टुडे इटसेल्फ. यस यस सर. A2 एंड A3 बैच आर कंप्लीटिंग द रीडिंग्स ऑफ एक्सपेरिमेंट नंबर 2. And even batch is writing their experiment number 1. Correct? Yes, sir. Okay, please continue. Please continue. If you are not understanding the writing, then ask me. I will help you. Do you know the dates of your unit test? 16, 17 and 18 September. Yeah. Yes. I have resubmitted that assignment number 1. Now it is showing or not. You told that you will tell me
I found your assignment. You have not turned in, right? What? You have uploaded your assignment, but you have not clicked on that turn in. That's why I have not got your assignment. After the lecture, now you have turned in, then I have received your assignment. Okay. In fact, I got mail also. I got assignments of Ayush Joshi, Fardin, Rashad, Mansi, and Riza Sajid. Sir, even I have submitted. Ha, means you must have submitted before, but these are the assignments which I have received after the lectures. Means those who have not turned in. I'm talking about them. Today itself in the practical, we will just complete our write-ups of experiment number 1 and 2.
students, you don't have any issue now. You are completing right now, because you may say that ki, you will complete it at home and to, and I should continue with my lecture. Is it like that? No, sir. No, na? Should I do that in that manner? No, sir. Should I continue with my lecture and ask you to write at home? Yes, sir. Will do? No. Yes. I don't have any issue because I have to take my 2 hours. So whatever you say me, I will do that. So continue with your lecture. Pakka, yes, everyone. Please type yes if should I continue with my session. Because it will take all, approx 2 hours to complete all your experiment 1, 2 along with the readings and diagram. No one is typing yes. What should I think? If you want time to write in the particular hour, practical hours, then type no. If you don't want time, should I continue with my Kaplan turbine lectures? Then please type yes. Okay, I got the responses. That much response is quite enough for me. Okay. So in the last session, we have started about Kaplan turbine. Yes, students? Yes. Any query regarding that? We have not studied about its formula or something like that. Only we have just introduced the Kaplan turbine. And we have gone through how does a Kaplan turbine looks and how does a Kaplan turbine works. Correct? Now, in this session, we are going to perform, means we are going to solve numericals on the Kaplan turbine. Okay? So what is Kaplan turbine? It is an axial flow turbine. Means water enters axially and leaves axially. Correct? It is a completely axial turbine. Any more query regarding that? No, sir. Okay. I asked you to write the formula for Kaplan turbine. Have you written that, everyone? Yes, sir. Okay. We will discuss that Kaplan turbine formulas. Then we will continue with the numericals. Okay, so if I'm discussing about the Kaplan turbine's basic formulas, or you can say some of the important formulas. Wait a second. This is the last turbine, students. Is white screen visible to everyone? Yes, sir. Okay. So if I'm talking about Kaplan turbine's formula, if I'm going through the blade part, how does a Kaplan turbine blades look? Something like this? Yes, sir. Okay. So I told you this is my DO, correct? एंड यहां पे ये जो है डीबी है ओके डीओ मींस आउटर डायमीटर ऑफ द रनर इसके आगे थोड़ा रनर रहेगा पोर्शन स्टूडेंट्स वो रनर का डायमीटर की बात कर रहा हूं मैं करेक्ट तो ऐसा कुछ तो डायग्राम रहेगा ये आपका ब्लेड इसका रनर का मैं अगर 2D डायग्राम बनाऊं तो देखो ऐसे बनेगा कुछ ऐसा कुछ तो टर्बाइन आपका दिखेगा एंड उसके अंदर ये आपका रनर रहेगा करेक्ट ये आपका ऐसा रनर रहेगा तो इसके अंदर से ये पोर्शन जो रहेगा ये पोर्शन दिस इज योर डीबी एंड ये जो पोर्शन रहेगा ये आपका डीओ रहेगा करेक्ट स्टूडेंट्स तो ये पोर्शन आपका हो गया ये आपका डीबी हो गया डायमीटर ऑफ हब बोलते हैं इसको एंड ये आउटर डायमीटर ऑफ रनर रहेगा
करेक्ट. तो इसकी वजह से माय यू फॉर्मूला दैट इज वेलोसिटी ऑफ द वेन्स एट द इनलेट एंड आउटलेट बिकम्स पाई इनटू डी जीरो एन द होल डिवाइड बाय 16. Why, sir, DO, not DB? Because here your runner is the outer diameter. जो आपका outer diameter है वो runner है आपका. Correct? That's why we are taking DO instead of DP. Is your query clear? Yes, sir. Whenever you are determining velocity of the vanes, at that time, the diameter which we have to consider is the DO. If I'm talking about Francis turbine, so your formula become U1 is equal to pi, any one of you? Pi and D1 upon 60. And what about D2, U2? Pi D2. D2 and divided by 60. Okay. Now, if I'm talking about Pelton turbine, what's the formula become? Pi dn upon 60. Okay. Any query regarding that? कोई confusion है आपके mind में? No sir. Okay. No sir. If I'm talking about Francis Kaplan और या फिर Pelton, तीनों में VF1 is equal to VF2 होता है? हाँ ना? Yes sir. Okay. If I am talking about wait a second. If I am talking about area of flow of the inlet is equal to area of flow at the outlet, means मैं बात कर रहा हूँ area का, area of flow at inlet is equal to area of flow at outlet. Area of flow का formula reaction turbine के लिए मैंने आपको दिया था, क्या रहता है? Any one of you? Francis में बताया हूँ मैंने. Pi. D1 B1. Pi D1 B1. Pi. Okay. किसके लिए बताया था मैंने? फ्रांसिस के लिए. डोंट गेट कंफ्यूज्ड. अभी मैं बात करूंगा कपलन. कपलन कुछ ऐसा दिख रहा है आपका, देखो कुछ तो ऐसा दिख रहा है. हाँ ना? मींस देयर इज समथिंग सर्कुलर शेप, करेक्ट? और वो सर्कुलर सिलेंडर के अंदर मेरा ब्लेड फिट है. हाँ ना? मैं जवाब दो. मींस दिस होलो स्पेस इज अवेलेबल फॉर द मूविंग ऑफ दिस ब्लेड. एनी कंफ्यूजन? सपोज अगर आपके पास एक पाइप है, वो पाइप का आपको मैं एरिया निकालने बोलू, तो आप क्या बोलोगे? पाइप बाय फोर इंटू डाया का स्क्वायर. हाँ ना? अगर वही सेम पाइप को मैं हॉलो पाइप बोल दू, ना आई एम आस्किंग यू टू डिटरमाइन द एरिया. सो व्हाट विल बी द फॉर्मूला? पाइप बाय फोर डी वन स्क्वायर माइनस डी टू. डी वन स्क्वायर माइनस डी टू स्क्वायर, ऐसा नहीं होता है मानसी. पाइप बाय फोर, राइट है, गलत है. कैपिटल डी स्क्वायर माइनस स्मॉल डी स्क्वायर, ये फॉर्मूला एक्चुअल स्टैंडर्ड यूनिवर्सल फॉर्मूला है, राइट? यस सर. तो लेट अस रिप्लेस कैपिटल डी बाय डीओ एंड स्मॉल डी बाय डीबी. सो व्हाट माय फॉर्मूला विल बिकम मानसी? आउटर माइनस इनर. आउटर माइनस माइनस डीबी. एनी कंफ्यूजन? नो सर. ओके, अगर मैं आपको बोलूं डिटरमाइन द डिस्चार्ज, व्हाट माय फॉर्मूला बिकम्स? कोई कंफ्यूजन है माइंड में आपके? नो सर. नथिंग एट ऑल? नो सर. चलो शाबाश. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द वेलोसिटी ट्राइंगल ऑफ अ कपलन टर्बाइन. कोई कंफ्यूजन है आपके माइंड में, ये डायग्राम ऐसा क्यों बना? नो नॉट एट ऑल. इज देयर एनी कंफ्यूजन कि ये बीच वाली लाइन सर आपने क्यों नहीं बनाई, ये लाइन? नो सर.
बिकॉज इट इज एन एक्सियल आउटलेट फ्लो टर्बाइन, तो ये ऐसा हो जाएगा, करेक्ट. ये जो ये लाइन था बी टू, इट विल शिफ्ट हियर एंड व्हाट विल हैपन, योर वी एफ टू बिकम्स इक्वल टू वी टू. परफेक्ट. What is this line indicate? ये line क्या बता रहा है students? V1. Velocity of jet at inlet. What does this line indicate? U1. Velocity of vane at inlet. What does this whole line indicate? VW1. Well, horizontal component of velocity of jet. What does this line indicate? VF1. Vertical component of velocity of jet. VR1. What does this line indicate? VR1. Relation between velocity of vane and jet. सर्कल डायग्राम में लेकिन बड़ा वाला U1 था, छोटा वाला VW1 था. यस सर, ऐसे ही था उसने बताया. नो सर, बोथ द ट्रायंगल से जब दोनों बनाना है. वेट अ सेकंड. हां सर, मैंने अभी एक बनाया है. व्हाट डज दिस एंगल इंडिकेट? अल्फा. गाइड ब्लेड एंगल. व्हाट डज दिस एंगल इंडिकेट? थीटा. वेन एंगल एट इनलेट. What does this angle indicate? Phi. Vane angle at outlet. Any confusion? No, sir. Sabash. Chalo, second diagram pe aayenge. In the same manner, you have also drawn in your notebook, right? Yes, sir. Okay. Yes, sir. अलग अलग नहीं draw करना है, जैसे मैंने draw किया वैसे ही draw करना है. चलो, should we continue? Yes, sir. This line will be? V1. No confusion at all. This angle will be? Alpha. Now listen here. Your vertical line is always VF1. Now what has happened, students? Your theta, listen here. Your theta is less than 90 here. Yes, sir. Now yes, sir. It has moved to more than 90. So that's why your VR2 has shifted over here. VR1 has shifted over here. Any confusion? No, sir. Okay. So, now listen here. Listen to my instruction. ये अल्फा स्टार्ट हो रहा है और टीटा स्टार्ट हो रहा है. तो बिटवीन देम दैट रिलेशन इज नोन एज व्हाट? U1. ये आपका अल्फा है स्टूडेंट्स और आपका टीटा यहां शिफ्ट हो गया, करेक्ट. सो व्हाट इज द डिस्टेंस बिटवीन देम? U1. Any confusion? Sir. Yes, beta. Sir, now you said that theta will be greater than 19 seconds. हाँ, beta, greater है, देखो. Sir, but theta आपने ये वाला time ये निकाला है ना? बेटा, ये है ना कि हमारी जो Kelsey है, उसमें greater than 90 का formula नहीं लगता है. तो हमको theta 180 minus जो angle दिया रहेगा, उसको deflect करके लिखना है. Okay. मैं आपको समझाऊंगा, don't worry. While taking the numerical, we will understand that term. Okay? Because 190 के above का Kelsey पे नहीं होता है. Means answer है ना wrong जाने के chances रहते हैं. Okay? Got it, sir. Okay. Now, this is my V1 line. This is my U1 line. And what is the relation between them? VR1. Now listen here. Line between VF1 and alpha is known as VW1. Any confusion? Dekho, alpha ka start aur VF1 ka jahan line hai, that line is known as V1, VW1. So I have written that way. Any confusion? No, sir.
का तो सेम रहेगा फाइव, ये मेरा यू टू, ये मेरा वी एफ टू या वी डब्ल्यू वी टू. डन, एनी क्वेरी? नो नो क्वेरी एट ऑल. नो. अच्छा सपोज सपोज एक छोटा सा टेस्ट, ओके एक टेस्ट है, आईक्यू टेस्ट है आपका, एक एमसीक्यूज पूछा है आपको, करेक्ट. एमसीक्यूज कुछ ऐसा है, व्हाट विल बी द वर्क डन पर सेकेंड इफ बीटा इज इक्वल्स टू योर रोल नंबर. प्लीज अंडरस्टैंड द क्वेश्चन प्रॉपरली, एक आईक्यू टेस्ट है, फुल रोल नंबर, बिकॉज यहां पे पूरा रोल नंबर लिखा है. रोल नंबर, रोल नंबर मतलब आई थिंक सो 78 इज द लास्ट डिजिट, करेक्ट? यस सर. ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी. एफ ऑफ एक्स, पहला फॉर्मूला है रो क्यू वी डब्ल्यू वन प्लस वी डब्ल्यू टू इंटू यू, रो क्यू वी डब्ल्यू वन माइनस वी डब्ल्यू टू इंटू यू, बोथ ए एंड बी, नन ऑफ अबव. यस ए सो ए, इन द केस ऑफ बीटा इज इक्वल टू रोल नंबर, रोल नंबर इज ऑलवेज लेस देन 90. सो योर आंसर इज ए. प्लीज डोंट डिस्कस दिस क्वेश्चन विथ योर क्लासरूम स्टूडेंट्स, दोज हु आर नॉट अटेंडिंग द लेक्चर. ओके करेक्ट ना? Yes. Okay. Let us change the same question in some different way. Are you understanding how the question can be arise in your UT? Yes. Okay. Let us change the question in some different manner. Beta is equal to last digit of roll number plus ओके. क्वेश्चन है बीटा इज इक्वल टू लास्ट डिजिट ऑफ रोल नंबर और सेकंड नंबर उसका 9 है, मतलब सपोज आपका रोल नंबर है 28, सो योर लास्ट डिजिट विल बी 89, 8 प्लस 9. सपोज योर रोल नंबर इज 11, तो लास्ट डिजिट हो जाएगा 1 और 9. लास्ट सपोज योर रोल नंबर इज 10, सो आपका लास्ट डिजिट हो जाएगा 0 और 9. हैव यू अंडरस्टूड द क्वेश्चन? आई हैव नॉट रिटन ओवर हियर प्लस, आई हैव नॉट रिटन माइनस, आई हैव नॉट रिटन मल्टीप्लिकेशन. Yes. Have you understood the question? So can you repeat? Yeah, sure. If work done per second, if beta is equal to last digit of roll number or साथ में 9 लिखा, means your first digit is your last digit of your roll number or second digit आपका roll number है, means 9 number fix. Understood the question, everyone? Yes, sir. Let us take Mansi roll number. Mansi's roll number is 17. So your last digit will be 7, 9. Any confusion? No, sir. Anyone else? No, sir. Oh, sir. 19 roll number वाले का आंसर लगाएगा. So both A and B. तो 19 roll number का आंसर 9, 9. उसका आंसर second आएगा, right? Correct? Yes, sir. This type of question may also come in your UT. तो फिर बोथ ए एंड बी होता
वो तो एनपी कैसे होगा बच्चा? फर्स्ट आएगा, ए आएगा, दोनों को पेपर अलग अलग आएगा ना? हाँ, पेपर सेम रहेगा, सॉल्व करेंगे, आंसर मार्किंग अलग अलग रहेगा सबका। हाँ सर वही बोल रहा था मैं, और मैं रोल नंबर वाइज आंसर मार्किंग राइट करे अलॉट कर दूंगा, वो कोई बड़ा टाइम नहीं लगेगा मेरे को। बट इफ रोल नंबर इज 12 देन लास्ट डिजिट इज 2 एंड देन 9 देन 29 देन बीटा विल बी लेस देन 90 सो बोथ ए एंड बी आएगा, ए आएगा आंसर। सो बोथ ए एंड बी आंसर आएगा सर। क्यों बोथ ए एंड बी आएगा मानसी? नहीं पॉसिबल है। आप पेपर अपने लिए सॉल्व करोगे कि सबके लिए करोगे? अच्छा फॉर आवर कंसर्न देन हां सर। ओके आई वाज टेकिंग करोगे ना कि सबका हेल्प करोगे पेपर एग्जाम में? नहीं सर, मुझे लगा सबके लिए इसलिए मैं पूछ रही हूं। सबके लिए क्यों पूछ रहा है? व्हेनेवर आई सपोज q इज इक्वल टू रोल नंबर लीटर पर सेकंड। ओके सर गॉट इट। 28 लीटर पर सेकंड, 39 लीटर पर सेकंड। अगर मैं q ही चेंज कर दिया तो सारे टर्म्स चेंज हो जाएंगे, वर्क डन पर सेकंड, एफिशिएंसी, करेक्ट? तो मैं इन जनरल बोल रही थी, मुझे लगा नहीं नहीं। हैव यू अंडरस्टूड द क्वेश्चन? यस सर। ओके पक्का? तो मैं क्या करूंगा, लिसन यार, आई कैन डू लाइक दिस वे आल्सो। सपोज इवन रोल नंबर टेक बीटा इज इक्वल टू 85 एंड ऑड रोल नंबर टेक बीटा इज इक्वल टू 125। कोई क्वेरी है इसमें? नो सर। अक्षय कुछ कंफ्यूजन है? नो सर। मैं आपका पेपर इजी करने के लिए सब कर रहा हूं और कुछ नहीं सर। मतलब ऐसा जिसका इवन रहेगा वो 85 लेगा और ऑड रहेगा 125 ना? वाओ, अब ये मत पूछना कि सर मेरा रोल नंबर इवन है कि ऑड है। नो नो सर। करेक्ट ना? उतना तो आपको मालूम रहेगा आपका इवन रोल नंबर है कि ऑड रोल नंबर है, एंड उस हिसाब से मैं एमसीक्यूज या फिर थ्योरी क्वेश्चन डिजाइन कर दूंगा। एनी क्वेरी रिगार्डिंग दैट? नो सर। ये मैं आपका पेपर इजी करने के लिए कर रहा हूँ स्टूडेंट्स, ताकि आपको ज्यादा टाइम नहीं लगे, कम टाइम में आपका पेपर सॉल्व हो जाए। और सर क्वेश्चन में भी ऐसे ही रहेगा? हाँ हाँ, सारे क्वेश्चन आता लास्ट में। ओ हाँ, मेन उधर के लिए ऐसा रहेगा। अच्छा, और एमसीक्यू में भी ऐसे ही रहेगा? अगर मेरे को करना रहा तो मैं कर दूंगा। ओके सर। लेकिन 90% चांसेस है कि रहेगा। एंड those who have studied the concept, I don't think so, they must be having any doubt. Means question ऐसे रहेगा कि instead of Francis turbine, I am writing over a medium head turbine. Have you understood the question? Instead of Francis turbine, I am asking you to write medium head turbine. Means जहां पे फ्रांसिस टर्बाइन का वर्ड आएगा वहां पे मैं मीडियम हेड टर्बाइन वर्ड यूज करूंगा। कोई कंफ्यूजन? नो सर। नो, मैं ट्राई करूंगा कि आपको गूगल पे ना ही मिले, ऐसा ही क्वेश्चन डालने की कोशिश करूंगा, पूरा अपना एफर्ट्स दूंगा। करेक्ट? अगर नहीं हुआ तो फिर आप मेरे को बता देना, गूगल पे मिले तो मैं चेंज कर दूंगा क्वेश्चन। चलो तो मींस यू शुड बी अवेयर कि ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, यू शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट। ओके, my intention is that suppose I am talking about axial flow turbine, so axial flow turbine ka matlab kaun sa turbine hua? Full axial flow turbine, coupler. Koi confusion hai mind mein? No sir. No sir. Sir agar dono option diya hoga to coupler bhi aur wo bhi. Kaun sa wo bhi? Francis sir? Nahi, Francis ko humne reaction mein bola hai aur reaction mein mixed flow bola hai. Don't get confused. Okay sir. Reaction को मैंने Francis को radial word भी बोला है. Yes. और Kaplan को मैंने Francis बोला, ये axial बोला है. Any confusion regarding that? No. No sir. Okay. Is your doubt clear कि students कैसे questions डाल सकता हूँ मैं? Yes sir. And suppose
सपोज बाय लक बाय चांस अगर आपका आंसर जो है नेगेटिव आ रहा है तो डोंट वरी, टेक दैट नेगेटिव नंबर एंड सॉल्व द सेम न्यूमेरिकल विद नेगेटिव नंबर इटसेल्फ. सपोज कभी कभार क्या होता है अगर प्रॉपर वैल्यू सिलेक्ट नहीं होता है तो आपका आंसर नेगेटिव में शिफ्ट हो जाता है क्योंकि एंगल्स रहते हैं, समझ रहे है? जैसे VW2 आपका VW1 आपका नेगेटिव चला जाएगा. Are you understanding what I'm saying? Yes. जैसे कि अगर मैं पिछला एग्जाम्पल लू, लिसन यार, सपोज आपको VW1 ढूंढना है ये वाले सामने, यहाँ पे जहां पे मैं कर्सर कर रहा हूँ, VW1 ढूंढना है. सो व्हाट यू कैन डू, कॉस अल्फा लगाओगे एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, करेक्ट? यहाँ से आपको VW1 मिल जाएगा. अरे हाँ ना बोलो. एंड सपोज आपका VW1 नेगेटिव आ जा रहा है या VW2 नेगेटिव आ जा रहा है. आर यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम सेइंग? यस सर. उस टाइम पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है. व्हेनेवर यू आर यूजिंग दिस फॉर्मूला जहां पे आपका VW1 और VW2 रहता है, ये वाला फॉर्मूला की बात कर रहा हूं. तो जो भी आपका VW1 और VW2 वैल्यू आ रही मैग्नीट्यूड के टर्म में, मतलब वो नेगेटिव साइन लेके नेगेटिव या पॉजिटिव, वो वैल्यू यहां सब्स्टिट्यूट करना. एनी कंफ्यूजन? नो सर. नो ना, हो सकता है देयर इज अ चांसेस कि कोई रोल नंबर की वजह से आंसर नेगेटिव चला जाए, नॉट अ बिग डील. सो डोंट गेट कंफ्यूज, योर कॉन्सेप्ट इज क्लियर ना? नो इश्यू एट ऑल. ओके, जस्ट टेक दैट नेगेटिव वैल्यू. सपोज योर VW1 इज -9, तो यहाँ पे -9 लिख दो. VW2 आपका है -8, तो यहाँ पे -8 लिख दो, प्लस ऑफ -8. ये कब होगा? जब आपका बीटा लेस देन रहेगा 90. अगर सपोज आपका बीटा ग्रेटर देन 90 है, कंडीशन स्टार्टिंग में ही पता चलता है, करेक्ट ना? हाँ, और उसके हिसाब से आपका माइनस आ रहा है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा. बस, एनी कंफ्यूजन रिगार्डिंग दैट? No sir. Means I am giving a warning कि अगर सर वो तो VW2 का माइनस रहेगा तब जाके प्लस होगा ना. हाँ, VW2 का माइनस रहेगा तब जाके प्लस होगा. ऐसे होगा तो नहीं, मैं ट्राई करूंगा कि एक में भी ना हो, बिकॉज मैं ऐसा डेटा चेंज करने की कोशिश करूंगा. सपोज लक बाई चांस हो गया, देन वर्स्ट केस है, उस टाइम पे आप पूछोगे नहीं कि सर आंसर नेगेटिव जा रहा है. Have you understood the concept? Yes, sir. Yes, sir. चलो, थैंक यू. टेक अ हेडिंग, न्यूमेरिकल्स ऑन कपलन टर्बाइन. टेक अ हेडिंग, न्यूमेरिकल्स ऑन कपलन टर्बाइन. ये लाइट फैन नहीं चालू, जो ज्योति लाइट चालू कर देना इन लोगों की. और जुई दीदी बस, थैंक यू. इज द क्वेश्चन विजिबल टू एवरीवन? वेट अ सेकंड. इज द क्वेश्चन विजिबल टू एवरीवन? यस सर. ओके, now it won't be visible, right? question visible hai? yes sir. please continue with the question. क्वेश्चन में इनलेट डायमीटर दे दिया होगा तो कौन सा कंसीडर करने का, D1 की D2? इनलेट डायमीटर D1. आपके माइंड में ऐसा क्यों डाउट आया? एक क्वेश्चन था उसमें दिया था आपने सॉल्व करने के लिए तभी. अच्छा, बट वो क्वेश्चन के लिए डेटा एडिक्वेट नहीं है लगता है मुझे, बिकॉज वो सॉल्व करके देखा ना, बस U1 के बाद कुछ फाइंड आउट ही नहीं करने को. हो सकता है बहुत सारे क्वेश्चन में टाइपिंग मिस्टेक्स है मेरे, मैं मानता हूँ, हो सकता है. क्वेश्चन नंबर कौन सी बात कर रहे हो आप? तो होमवर्क के लिए दिया था ना आपने. हाँ, अंडरस्टूड. कौन? अच्छा अच्छा, लास्ट सम. यस सर. लास्ट सम, वेट अ सेकंड. फ्रांसिस टर्बाइन का? यस सर. नहीं नहीं नहीं, इट इज पॉसिबल टू सॉल्व. व्हाई वी आर नॉट एबल टू सॉल्व? वेट अ सेकंड.
मैं देखता हूँ क्यों नहीं हो रहा है। मैं देखता हूँ। क्वेश्चन विजिबल है। अरे हाँ बंद किया ना मैंने। ट्रांसिस्टर भाई ना। You are talking about the last numerical. चलो एक फास्ट छोटा सा क्विक देख लेते हैं। Right, we are not able to solve this numerical. You are talking about this, right? Yes, sir. चलो let us understand the question. अब इसमें ब्लैक स्क्रीन हो गया यार लिखूंगा कैसे। चलो व्हाइट स्क्रीन यूज करूंगा व्हाइट मार्क। चलो आ जाओ। फ्रांसिस टर्बाइन अंडर अ हेड ऑफ कैपिटल एच दिया है आपको, दिख रहा है क्या कैपिटल एच? ओके कैपिटल एन की बात करूं 400 आरपीएम। चलो शाबाश। इनलेट डायमीटर मींस T1 इज 1 मीटर एंड Q इज इक्वल टू 0.35 मीटर क्यूब पर सेकंड। नो कंफ्यूजन एट ऑल। ओके ओके देन अल्फा व्हाट अबाउट अल्फा? 15 डिग्री द एंगल मेड बाय एब्सोल्यूट रिलेटिव वेलोसिटी एट इनलेट 15 डिग्री एंड 45 डिग्री एब्सोल्यूट एंड रिलेटिव वेलोसिटी। Okay. Alpha is 15 and relative theta. 45 theta. Okay. Alpha is 15 degree and theta is 40. 45 degree. 15, 45 degree. Chalo aage. Then they have asked weight, power and hydraulic efficiency. Tino cheez yahan pe circle kar diya maine. Koi confusion? No sir. ओके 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 ठीक है। सबसे पहले हम लोग क्या ढूंढ सकते हैं स्टूडेंट्स? सर U1 बिकॉज़ D1 एंड N इज गिवन। U1 इज इक्वल टू pi D1 N / 60। चलो खत्म। यस सर। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपने क्या किया? सर नो नेक्स्ट स्टेप ही तो नहीं आ रहा। अंडर रूट 2gh v इज इक्वल टू अंडर रूट 2gh। अल्फा दिया है ना आपको? अल्फा दिया है आपके पास u1 है और आपके पास q है pi d1 v1 * vf1। अच्छा आपको रेशियो अज्यूम करना पड़ेगा। v1 / d1 इज इक्वल टू 0.1 तो ही सम सॉल्व होगा। सर मींस अज्यूम करना है वो ये वाला एक स्टेप। ओके सर गॉट इट। देन सॉल्व हो जाएगा ये यूज करके सॉल्व करो। ठीक है चलो कमिंग बैक टू आवर क्वेश्चन। इज द क्वेश्चन विजिबल? यस। ओके क्वेश्चन विजिबल है ना स्टूडेंट्स? यस सर। चेंज हो गया क्या स्लाइड? यस सर। हाँ वेट अ सेकंड वेट अ सेकंड। नहीं सर स्लाइड सेम है बट वो छोटा हो गया। ओके ओके एक सेटिंग चेंज कर रहा हूँ। अच्छा छोटा हो गया। ठीक है अभी बराबर हो गया ना? क्वेश्चन कॉपी करके लो। हाँ जुई सॉरी बता के मार रहे हैं।
सबमिट किधर कर ले डन सर डन शुड वी राइट विद द गिवन नो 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 यस Done. Okay. Please help me with given. SP is equal to 7357.5 kilo. SP is equal to 7357.5. Okay. KW. H is equal to 10 meter. H is equal to 10 meter. Sir, 7357.5. 735? 7.5. Okay. Next. So, speed ratio is 1.8. Speed SR, ratio sir. SR 1.8 flow ratio next. Is 0.6 next eta O is equal to 0.7 eta O yes sir Achha, overall, overall efficiency aise bolna yaar 0.7 okay next diameter of sir diameter boss do by db is equal to 0.4 okay will you continue with this numerical will you able to start this numerical everyone yes, diagram will sir. Be same please continue I want you to try agar aapko nahi jama then I am there don't worry Please try this numerical. Please try. At least try for 5 minutes. सर हेलो सर व्हाट हैपेंड डीबी बाय डीओ होगा ना नो सर डीओ बाय डीबी होगा चेक कर लेता हूं क्वेश्चन में क्या लिखा है पढ़ो ना मैं चेक कर लेता हूं ऐसे यस सर डायमीटर ऑफ बॉस इज 0.4 टाइम्स दैट डायमीटर ऑफ द रनर तो डीबी बाय डीओ होगा हां यस सर डीबी बाय डीओ होगा डायमीटर ऑफ बॉस इज 0.4 टाइम्स ऑफ डायमीटर ऑफ आउटर ना So, db by do हो जाएगा then d sir do then 0.4 times means 1/4 of db होगा it is possible runner का diameter that is data ना data ना बेटा अब उन लोग ने जैसा दिया वैसे use करना पड़ेगा ना that is not possible but उन्होंने ऐसा दिया है sir नहीं do by db होगा because उन्होंने diameter of statement के हिसाब से तो right है उन्होंने क्या बोला है उन्होंने बोला है कि द डायमीटर ऑफ बॉस इज बॉस मतलब डीबी हुआ करेक्ट बॉस का मतलब डीबी हुआ डायमीटर ऑफ बॉस मतलब डीबी इज इक्वल्स टू इसका मतलब इक्वल टू 0.4 टाइम्स द डायमीटर ऑफ रनर
सर बट ये पॉसिबल नहीं है तो न्यूमेरिकल मैं मानता हूँ पॉसिबल नहीं है बट क्वेश्चन में ऐसा है मैं मानता हूँ पॉसिबल नहीं है साइज से छोटा होता है ना वो बीच में ही हिस्सा होता है ना और आपने लास्ट टाइम उसको डीओ डिनोट किया था वेट अ सेकंड आपने जब वो डायग्राम स्टार्टिंग में सिखाया था उसमें डी ओ और डी बी बताया था सर स्टेटमेंट भी सर नहीं डी ओ बाई डी बी आएगा सर हाँ सर डी ओ बाई डी बी आएगा सर स्टेटमेंट इज वर्ड डायमीटर ऑफ बॉस इज 0.4 टाइम्स द डायमीटर ऑफ रनर मीन 0.4 इंटू डी बी इज इक्वल टू डी ओ तो डी बी बाई डी ओ इज इक्वल टू 0.4 हाँ बेटा आप रॉन्ग हो कैसे प्रूफ करूं प्रूफ करूं yes. चलो बच्चों को रॉन्ग प्रूफ करने में मजा नहीं आता लेकिन चलो आप जाने तो आप भी बोल रहे तो कर देता हूं चलो बट सब और एक आउट एक डाउट दो मिनट बात सुनो फिर देन यू से मी ओके चलो इज दिस डायग्राम विजिबल यस सर डीओ बड़ा है डीओ बी छोटा है यस सर ओके अभी लेट अस टेक कि आपका जो डीओ है वो है 5 मीटर कितना है डीबी आपका डीओ अरे बोलो ना 5 मीटर डीओ कितना है आपका सर वो पॉइंट से छोटा है ना तो राइट हाँ सर वो मल्टीप्लाई करेंगे तो छोटा ही होगा सर छोटा हो जाएगा डिनोमिनेटर बड़ा है ना तो मैं बोल रहा हूँ ना 5 उसको 0.4 से मल्टीप्लाई करो और उसको ना 4/10 से सिखाओ तो समझ जाएगी डीबी बाय डीओ इक्वल टू 4/10 तो डीबी 4 हो जाएगा और डीओ 10 हो जाएगा सर क्या हो गया मालूम है जिसने प्रोजेक्ट किया ना तो प्रोजेक्ट लिखने का है किया उसको सबने किया क्या करोगे कंपलसरी नहीं कर रहे ये भी कोई काम नहीं एक सर्च कर रहा था तू भी चुप ना डन स्टूडेंट्स हैव यू स्टार्टेड विद द न्यूमेरिकल Yes, please reply. सर वो आप बता रहे थे ना हाँ बताए ना मैंने आपको बोला ना अगर आपका assume करो DO जो है listen ये देखो ये आपका DO है ये आपका DB है बराबर DO अगर सपोज आपका ये कितना है 10 है और DB आपका सपोज 4 है तो देखो DB by DO ये हो जाएगा 4 ये हो जाएगा 10 तो इसको डिवाइड करो कैलसी पे कितना हो जाएगा db by DO 0.4 ओके सर गॉट इट थैंक यू वेलकम Thank you.
Please continue. You have to solve this numerical by your own. If you are not able to solve, then I will help you. There is nothing new in this numerical. कपड़े में दो टाइप के डायग्राम्स है ना अपने इनलेट वेलोसिटी ट्रायंगल के लिए. हाँ, जो स्पेसिफाइड नहीं है तो अपने को नॉर्मल बेसिक डायग्राम बनाना है. एंड अल्फा की वैल्यू चेक करो ना कितना है. दिया नहीं है क्वेश्चन में? ओके, नहीं दिया. ठीक है, नहीं दिया भाई सर. ओके, नो इशू ना. दो बॉक्स के लिए समझते दो तीन पॉइंट सारे पॉइंट लिखना, लेकिन बस दो बनाए. Have you started the numerical, everyone? Is it? Are you able to solve this? Yes, sir. Okay. Junaid, are you able to solve this? Junaid? Yes sir, try कर रहा हूँ. नहीं जम रहा तो बोल दो, मैं आता हूँ स्क्रीन पे.
सर स्पेसिफिक स्पीड क्या है? स्पेसिफिक स्पीड आंसर डिस्कस करूं? नहीं सर वो सर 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 टू मिनट। मैं किशन बर्मल, फिर उसके बाद साजिद खिलजी, फरदीन, राजन, इन लोग से पूछने वाला हूँ आंसर। ऐश्वर्या, अधीर, आर्या। यस सर। सी किसका? वन का सी। मेरा कल लॉक का असाइनमेंट किशन, ओमकार, राजन, आर यू एबल टू सॉल्व? यस सर। ओके कंटिन्यू। ज्यादा टफ नहीं है सम, बेसिक सम है, यू कैन इजिली सॉल्व। फास्टली राइटिंग ओनली करना चले फास्टली। विद द न्यूमेरिकल इतना टाइम लग रहा है थोड़ा थोड़ा पॉइंट मिलता है एबीसी तो वन मिनट वन चार है चारों थोड़ा थोड़ा बीते हैं। व्हाट इज डिस्चार्ज वैल्यू बोलो ना कितने जा रहे हैं
So 107.14. What is VF1 value? Sir, VF1 is 8.40. What is D0 value? Sir, D0 value, sir, 4.39 meter. What is DB value? DB, sir, 1 minute. What is U1 value? U1, sir, 25.21. What is capital N value? Sir, DB is equal to 1.84. Right. What is the capital N value? Sir, what, N, sir, 109 hai. 109. Ah, right. Right. And what about 109.6, capital? 109.6. Okay, last question. What is capital N? Why, sir? 10. Specific 109. Speed NS. NS, batao specific speed. So, 1 minute. What is carbonation process in service repair building? Carbonation process in service repair building. सर वो एनएस का बताओ ना कैसे एनएस का एन अंडर रूट पावर इनटू अपॉन एच रेस टू 5/4 फॉर्मूला एनएस का नहीं दिया मैंने नहीं सर ओके ठीक है मैं दे देता हूं सर एक बार कंफर्म कर दोगे सारे वैल्यूज मेरे राइट है कि रॉन्ग आपके सारे वैल्यूज राइट है अभी मैं शेयर स्क्रीन करूंगा और सारे आंसर्स देख लेना मेरे पास है एनएस इज इक्वल टू वेट अ सेकंड एनएस इज इक्वल टू एन अंडर रूट पावर मतलब एसपी अपॉन एच रेस टू 5/4 ये फॉर्मूला है एनएस का ओके लिख लो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एन 108 109 ओके आई एम शेयरिंग ऑल द आंसर्स प्लीज गो थ्रू द आंसर्स प्लीज वेरीफाई योर आंसर्स तो वो फॉर्मूला क्या बताया आपने एनएस का एन अंडर रूट पी अपॉन एच रेस टू 5/4 Please verify all your answers. ये जो वन का भी है ये corrosion of embedded metal ये type से कि ये causes एक चार type क्वेश्चन टू हो गया बाकी क्वेश्चन थ्री मत लिखो टफ है सर एन इंटू अंडर रूट पी ए की एसपी हो एसपी और पी ए की होता है ना पावर या शाफ्ट पावर अलग होता है क्या नो नो सर मुझे कुछ बोल रहे हो अक्षय आवाज आपका थोड़ा स्लो है अक्षय No, sir. Okay, continue. Done with the numerical. Should we start with the second numerical, students? Yes, sir. Sir, specific power को sir specific speed 1672.834 आ रहा है. Sir, इसको किलोवाट में put करने है कि वाट में?
क्या चीज को किलो वॉट में करो ना 10^3 को हाँ नहीं तो आंसर वॉट में कर रहे हो तो बराबर आ रहा है ना सर 16728 आ रहा है सर हाँ हाँ चलेगा doesn't matter नहीं सर 16728 अच्छा ये गलत है क्या मेरा चेक कर लो एक बार बाकी लोग चेक कर लो मैंने ही सॉल्व किया ये मैं चेक कर लेता हूँ फिर रॉन्ग रे मैं चेक कर लेता हूँ 109 अरे ऐसा जो ही थोड़ा ना सही राइट है 109.67 मैं कैल्सी वाला पार्ट उतना फोकस नहीं रहता हूँ एसपी 7357.5 raised to 0.5 into divide capital H 10^5/4 5 to 8 आया किलो वॉट में रखो kW में रखो आएगा आंसर सेम आ रहा है किलो वॉट में रखो स्टूडेंट्स हेलो क्वेश्चन नंबर 2 का बी दे दी हूं मैं थोड़ा सा जगह छोड़ दो एक और आंसर इसका लिखना रहेगा सर 10^3 मल्टीप्लाई तो करना ही पड़ेगा नहीं करोगे तो भी आ रहा है मैंने विदाउट मल्टीप्लाई किए किया हेलो जगह थोड़ा स्पेस छोड़ दो यस सर नहीं सर मल्टीप्लाई करके कर रहे तो 16728 आ रहा है अच्छा कर रहे हो तब हां दोनों लिख देगा हाँ 16728.9 मत kW में रखो ओके सर बस कार्बोनेशन पूछा बहुत इस कार्बोनेशन kW में रखा तो आंसर राइट आ रहा है हाँ बराबर kW में रखो किलोवाट में रहेगा आरपीएम में अच्छे से लिखो इसको 35 नंबर Done with this numerical, everyone. Should we shift to next numerical? Yes. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Shabash. Ek sam khub se ki acha laga. Take this numerical. You have to solve this numerical by your own. Bachche log smart ho gaye. Meri zarurat nahi hai, na? नहीं सर अभी आगे का चैप्टर बाकी है अच्छा उसके बाद जरूरत नहीं रहेगा तब लात मार दोगे नहीं सर एक और साल बाकी है सर एफएम भी आपको लेना चाहिए था अरे नहीं नहीं एफएम सर अच्छा पढ़ा है भाई आधा घंटा बचा है इस सिरके में जो वो सर देखते हो चार हो गया एक थोड़ा सा जगह छोड़ भाई और क्वेश्चन उठ का भी लिखना चाहिए एफएम में लेता तो फिर ये नहीं पढ़ाता उसे अच्छा ये ले लिया अच्छा क्वेश्चन नंबर 2 बी जैकेटिंग जैकेटिंग मिल गया था आंसर मैंने भी ढूंढा अरे वाह मस्त मिला मैं जैकेटिंग की डेफिनेशन दे देता हूं नहीं होता समझेगा तो स्टार्टिंग में है ना प्रोसीजर कुछ है ऑब्वियस पर डेफिनेशन तो नहीं होता नॉट रिक्वायर्ड है ऑलरेडी गॉट इट ठीक है क्वेश्चन है ना कि एक क्वेश्चन में कौन सा आएगा मैं देखता हूं ठीक है नेक्स्ट प्लीज नोट डाउन द क्वेश्चन एवरीवन क्वेश्चन विजिबल है राइट यस सर ओके प्लीज कॉपी दिस क्वेश्चन And you have to solve this numerical by your own.
प्रोसीजर फॉर अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी टेस्ट मेरे को लिंक शेयर करना बहुत छोटा ही है एप्लीकेशन तक स्क्रीनशॉट या बोले भेज दिया हम लोग को बता दे कैसे लिखता है सॉल्व कर रहे हो ना स्टूडेंट्स खुद से Yes, sir. Okay. Please continue. ये सब लेने नहीं चाहिए भाई इसको मिर्ची में मेरा चक्कर क्या ही है? बोल देना पेज टू और थ्री. नहीं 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 गलत नहीं है भाई तुम्हें. मेरे यहाँ से लेना चाहिए था. दिल्ली प्रोसीजर फॉर द सेंट्रल ये यहाँ से लेना चाहिए था. ठीक. तो सब फिर ये इसको मेरे पास करें. मुझे लगती है कि फ्रेंड्स का वो मैं स्क्रीनशॉट ये तो ले लिया I don't belong to hydraulics domain. I belongs to structure domain students. मैं खुद को भी याद दिलाते रहता हूँ मैं भूल ना जाऊँ कि मैं structure domain वाला हूँ.
Done, sir. Done. Everyone done? Yes, sir. Same got answer. Same answer mila sabko? Yes, sir. Khali NS colors. Khali 582.09. Doesn't matter. 0.9 hai na uske liye 582 hai. Done. Arya, Ben, Ardeen. Yes. Aishwarya? Kishan? Sajid? Ankit? Akshay? Done, sir. Done? Mohammed goes done? Yes, sir. Speed of runner bolega to N or NS dono nikalega? Speed of runner bola to capital N na? Yahan pe sir, speed bola to N. Dekho, dono speed hua. Yes, sir, kyunki yahan pe specific speed nahi bola hai. हाँ तो स्पीड दोनों स्पीड ही होता है ना. अगर नहीं बोला तो ढूंढ लो ना क्या फर्क पड़ता है. ओके सर, तो भी निकाल देंगे. हाँ निकाल देने का ना, क्या हुआ. स्पीड दोनों तो स्पीड ही होता है. मोहम्मद गौस डन. गौस सैयद. गौस सैयद, आर यू देयर? Or you have just joined the meeting and you are sleeping? Yes, sir, I'm there. Show your camera what you have written. Yes, sir. Wait a second. Show. Sir, yeah. हाँ दिखाओ, मैं आपका पिन कर देता हूँ. ठीक है, बड़ा स्क्रीन कर दिया आपका. दिखाओ क्या लिखा आपने. सम्स अच्छा अब भी आए. अच्छा अब भी ज्वाइन किए. हाँ थोड़ा लेट हो गया. सिर्फ अटेंडेंस डालने आए. डाल दिया आपने अटेंडेंस की बाकी है. नहीं बैठो बैठो. अश्वत क्या बोल रहे हो. कितना अच्छा आपका नोटबुक दिखाओ हाइड्रोलिक्स का. अप्लाइड हाइड्रोस की नोटबुक दिखाओ कैमरा चालू करके. ओके सर, नेक्स्ट लेक्चर में दिखाता हूं सर. नहीं अभी दिखाओ ना क्या लिखा है आपने हाइड्रोलिक्स का. सर घर पे नहीं हूं मैं. अच्छा घर पे नहीं हो. अच्छा रोड पे घूम रहे हो. नहीं सर रोड पे नहीं हूं, थोड़ा सा बाहर. तो हाइड्रोलिक्स का लेक्चर ऐसे बाहर कैसे समझा नहीं मैं. सर थोड़ा लेट हो गया. एक कांसेप्ट नहीं समझा. मीन्स आप लेक्चर आए हो विदाउट नोटबुक, बाहर पे नहीं हो. ओके ठीक है. मीन्स आप सिर्फ सुन रहे हो. ओके कॉन्सेप्ट समझ रहे हो और फिर घर पे याद करके लिख दोगे. ठीक है लिख देना कोई इशू. अंकित प्रजापति शो योर नोटबुक. यस सर. शो कैमरा बैक साइड करके. Students, don't waste your time. Please continue with the last numerical. Ye numerical le lo. Please copy this question. And tab tak main kuch students ke notebooks check kar leta hu. Main jo jo roll number bolunga wo roll number ye karna. Abhi dekho bachche baat kar rahe hain. Haan dikhao aap. Chalu rakho. Haan dikh raha hai notebook. Chalega. Fatafat pura notebook aise slide karke dikha do. Pura notebook. Haan pura notebook aise. ओके डन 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 कंटिन्यू. अंकित एक बार बोलो कुछ. क्या बोलो सर. बस हो गया. अंकित डन. अभी स्टूडेंट्स भाग रहे मीटिंग से, ऐसा मत करो प्लीज. इमाज शेख शो योर नोटबुक. Yes, sir. Please, fast, hurry up.
सुन दोज़ हु आर प्रेजेंट इन द मीटिंग प्लीज बी प्रेजेंट. मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ ताकि बच्चे जो भाग रहे पता चल जाए. फास्ट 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 हरी अप, वी डोंट हैव टाइम. हाँ सर थोड़ा मेरा फुल स्कैप पे और थोड़ा. अरे डजंट मैटर, जो भी है डेटा दिखाओ फास्ट. मानसी शो योर नोटबुक. अंकित शो योर नोटबुक. सर अभी तो दिखाया था. अच्छा अंकित ने दिखाया था. हाँ सॉरी. अक्षय. यस सर. हाँ नोटबुक दिखाओ फास्ट. बैक कैमरा करना है और फिर नोटबुक दिखा के बस बंद करना है. दिख रहा है क्या सर? नहीं दिख रहा है फिलहाल तो. अभी तो कैमरा बंद है ऐसे लग रहा है. ब्लैक स्क्रीन दिख रहा है. हाँ अभी बैक कैमरा करो. सो डन. हाँ ओके ओके डन विद द न्यूमेरिकल. अक्षय नहीं दिख रहा. नो सर आपने दिखाने बोला था वो नहीं दिखा था मेरे को नोटबुक. एक वेट अ सेकंड सर क्वेश्चन. हाँ हिमांश शेख का नोटबुक दिख गया मेरे को. फटाफट चेंज करो हिमांश शेख. हरी अब सर दिख रहा है क्या मेरा? हिमांश शेख आपका नोटबुक पूरा क्लियर दिख रहा है. अक्षय जाधव आपका नोटबुक दिख रहा है. सिर्फ पेजेस टर्न करो फास्ट. हरी अब यस हिमांश शेख चेंज मोर पेजेस. ये तो कपलन हो गया. पहले का दिखाओ मेरे को फास्ट. सर पहले का मेरा फुल स्कैप है वो भी शो करता हूँ. फ्रांसिस पेल्टन ओके. अक्षय जाधव प्लीज कंटिन्यू विद योर न्यूमेरिकल. मानसी शो योर नोटबुक. ओमकार चौहान बी रेडी. योर स्क्रीन सर क्वेश्चन दिखाओ ना. हां आई नो दैट क्वेश्चन. वेट अ सेकंड हिमांश शेख टर्न ऑफ योर कैमरा. ओमकार चौहान इमरान खान. सर ये फर्स्ट चैप्टर का इंपैक्ट ऑफ जेट वाला ये सब कुछ कैसे दिखाता. हिमांश शेख कंटिन्यू विद योर न्यूमेरिकल. ओमकार चौहान इमरान खान. ओमकार चौहान इमरान खान. हाँ बेटा नोटबुक दिखाओ. फेस नहीं नहीं बैक कैमरा करके दिखाओ. प्रॉपर वेलोसिटी ट्रायंगल दिखेगा. बैक कैमरा नहीं. अच्छा लैपटॉप पे हो. ठीक है ठीक है ठीक है. लैपटॉप में हो सर. नो इशू नो इशू. फटाफट दिखाओ. जस्ट चेंज ऑल दी ट्रायंगल्स में देखूंगा बस. हरी अब हाँ मुझको दिख रहा है. मैं आपका बड़ा स्क्रीन कर देता हूँ. रुक जाओ वेट अ सेकंड. ओके डन. ओके मानसी कंटिन्यू विथ योर न्यूमेरिकल. इमरान खान आप ये बंद करो और डायरेक्ट आप ये वाला आओ. आपका ये बैकग्राउंड बंद करो पहले. फास्ट जोएल सीन्स. जोएल जोस ना सर क्वेश्चन दिखाओ ना. वेट अ सेकंड. ओके जोएल जोस प्लीज टर्न ऑन योर कैमरा शो योर नोटबुक. इतना एफर्ट्स ले रहा हूँ थोड़ा तो देखना ही चाहिए ना क्या कर रहे क्या नहीं कर रहे. वरना मोहम्मद गौस जैसे लोग रहेंगे मार्केट में घूमेंगे और लेक्चर अटेंड करेंगे तो मतलब नहीं है. फिर मैं एफर्ट्स क्यों लू इतना. खान अकलम शो योर नोटबुक. मोहम्मद सिद्दीकी. किशन बर्मल. किशन तो दिखा दिया बुक. साजिद खिलजी. साद खिलजी शो योर नोटबुक. ओके जॉयल जोस प्लीज कंटिन्यू योर न्यूमेरिकल. खान अकलम यस रोल नंबर 55. यस टर्न ऑन योर पेजेस फास्ट. ओके प्लीज कंटिन्यू विथ योर न्यूमेरिकल. हाँ साजिद खिलची शो योर नोटबुक फास्ट. सारे वेलोसिटी ट्रायंगल दिखाना है बस आपको फटाफट. 10 वेलोसिटी ट्रायंगल दिखा दो देन यू कंटिन्यू विथ योर न्यूमेरिकल. यस इट इज विजिबल. यस साथ खिलची कंटिन्यू कंटिन्यू फास्ट टर्न करो फटाफट. ओके आई गॉट द फ्रांसिस टर्बाइन. यस कंटिन्यू फास्ट. हाँ टर्न करो. टर्न इट टर्न इट. मैंने क्या पढ़ा है सब पता चलेगा उसमें. पेल्टन टर्बाइन. ओके डन कंटिन्यू. ओके कंटिन्यू विद योर न्यूमेरिकल. मानसी का हो गया. जुनेद पठान शो योर नोटबुक. जुनेद पठान अतुफुद्दीन खतीब. यस सर. हाँ शो योर नोटबुक. ओके फटाफट वेलोसिटी ट्रायंगल दिखाओ. हाँ मैं जहां बोलता हूँ वहां चले जाओ फटाक से. गो टू योर
इंपल्सिव टर्बाइन पे चले जाओ फास्ट, पेल्टन टर्बाइन, इंपल्सिव मतलब पेल्टन टर्बाइन। ओके डन, खतीब डन, इमरान खान हैव यू शोन योर नोटबुक? यस सर। ओके व्हाट अबाउट जुनेद, जुनेद हैव यू शोन योर नोटबुक? सर मैं बाहर आया हूँ अभी। ये तो गलत है सर, सच में अभी बस में अर्जेंट काम से जाना है बाहर। तो फिर आप लेक्चर लीव करके जा सकते थे सर, कॉन्सेप्ट तो समझ रहेगा इसलिए मैं लेक्चर अटेंड किया। व्हाट अबाउट पवन ठाकुर? पवन ठाकुर अनम्यूट योरसेल्फ फास्ट, योर साइलेंस इज दैट यू हैव जस्ट जॉइंड द लेक्चर एंड लेफ्ट द मीटिंग। चलो मैं नेक्स्ट टाइम वापस देखूंगा आपकी नोटबुक और आपका असाइनमेंट टू, इज इट क्लियर टू एवरीवन? व्हाट इज असाइनमेंट टू? जस्ट कैन होल नोटबुक, जितना पढ़ाया वो पूरा आपका असाइनमेंट टू है, कुछ भी लिखने नहीं दे रहा आपको मैं, नॉट अ सिंगल लेटर और वर्ड ऑल्सो यू हैव टू राइट, जस्ट व्हाट एवर आई हैव टॉट यू टिल 15 सेप्टेंबर बिफोर UT1, दैट विल बी योर असाइनमेंट टू। एनी कंफ्यूजन? नो सर। ओके, नॉट अ सिंगल वर्ड यू हैव टू राइट। Please continue with your numerical. Yes. हाँ पवन ठाकुर, you are showing your notebook? अच्छा, okay okay, हाँ दिखाओ दिखाओ। Okay पवन ठाकुर, continue with the numerical. Students please complete this numerical. देख लिया पवन ठाकुर, please continue with your numerical. Mute yourself. Yes, everyone, please continue with your America. सर डीएम के, हाँ पूछो, क्या पूछ रहे हो अक्षय? डीएम अच्छा, मीन डायमीटर, डीएम इज नथिंग बट मीन डायमीटर। हेलो के सर, समझा। डीएम मीन डायमीटर है, मतलब दोनों का रेशियो। या क्यों मीन डायमीटर यूज किया सम में? अभी तक तो नहीं किया था कभी, व्हाई? एनीवन ऑफ यू? क्योंकि ये दो डायमीटर है ना सर। परफेक्ट, दे हैव आस्क्ड इन टर्म्स ऑफ मीन डायमीटर, दैट व्हाई वी आर यूजिंग मीन, मीन रेडियस बोला है। हैव यू अंडरस्टूड? यस सर। ओके प्लीज कंटिन्यू। सर आपने मेरा नेम लिया था नोटबुक दिखाने के लिए, वो मैम का कॉल आया था इसलिए नहीं सुनाई दिया। कौन से मैम का कॉल आ गया था? पायल मैम का कॉल आया था। अच्छा सर, वो फीस भरने के लिए आ रहा है सबको। ऐश्वर्या मोटे को भी आया था। अच्छा ठीक है, बाद में दिखा देना, डजंट मैटर। प्लीज कंटिन्यू विद द न्यूमेरिकल। क्यों कॉल आ रहा आप लोग को? अच्छा वो समझा प्रोजेक्ट का टाइटल के लिए पूछ रहे थे मैम। हाँ ओके ओके ओके, प्लीज कंटिन्यू।
आई एम हैविंग टू ग्रुप्स ना, एक पवन ठाकुर की ग्रुप है, दूसरी ग्रुप कौन सी है? ग्रुप 9 एंड ग्रुप 15. Please continue with the numerical. Done with the numerical, then let me know. Then मैं चैट मैसेज देखता ही नहीं हूँ, इसके लिए मालूम नहीं करता क्या कुछ. Mansi, Ashwat, Pawan, Omkar, are you able to solve this numerical? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay. बिल्कुल प्रोसीजर पूछा है पहले का लिखा ना, थोड़ा सा लिख देना और बाद में स्कैन कर देना, याद रखना बस उल्टे जुदा कंटिन्यू कर देना, अभी है टाइम 8 मिनट. डन, टाइम लग रहा है शोन्स बहुत सॉल्व करने में. हाय दीपो, कहीं होगा should we move on to the last numerical everyone? So yes, major at the mean radius of the runner means wo dono ka mean means they are saying that ki you have to solve this numerical by dm because they have means whatever data they have provided you, they have considered mean radius, that why they are asking you to use whatever terms you are using. That will be in terms of DM. Means एक छोटा सा इंडिकेशन दे रहे हैं कि आपको ये सब DM से करना है सॉल्व, मीन डायमीटर से. That mean word indicates. ये जो मीन वर्ड है ना उसी लिए डाला गया है. अभी ये स्टूडेंट्स के नाम तो मेरे को 20 का भी जवान से भूलेंगे ही नहीं है, जो अभी प्रेजेंट है शुभ, गिरम, आर्या, इरफान, मोहम्मद सिद्दीकी, इमरान खान, ओमकार, उमा शेख, अंकित प्रजापति, पवन ठाकुर, खतीब, साजिद खिलजी, खान अकलम, जॉयल, फिर उसके बाद अक्षय, मानसी, ऐश्वर्या, अश्वर, और वो स्टूडेंट्स के भी नाम नहीं भूलेंगे जो स्टूडेंट्स. सर मेरा नाम नहीं लिया आपने, क्या नाम है? फिर किशन, मैं भी प्रेजेंट हूँ. अच्छा किशन बर्मल. तो मैं भी आतिफ उद्दीन. आतिफ उद्दीन हाँ वो भी याद है. खतीब ना,
यस सर यस हाँ याद है याद है खतीब पप्पा का नाम है क्या सरनेम में सरनेम में ओके तब क्या टेंशन है खतीब बुला सकता हूँ सर एक पर्सनल क्वेश्चन पूछना था बुरा तो नहीं मानोगे ना सर आप बाय प्रोफेशन सिविल इंजीनियर हो मैं एमटेक इन स्ट्रक्चर्स हूँ आई हैव डन माय बीए आप फिर अभी लॉ क्यों कर रहे हो लॉ इंटरेस्ट है मुझको मींस आई वांट टू बी एन आर्बिट्रेटर दैट्स व्हाई आई एम डूइंग अ लॉ मींस इन फ्यूचर प्लान्स है जब मेरे हाथ पैर मींस बूढ़ा हो चुका रहूंगा जब मैं लेक्चर नहीं ले पाऊंगा तो आपको फ्यूचर में नितिन गडकरी जैसे पोस्ट पे चाहिए क्या मींस एटलीस्ट ट्राई तो करना बनता है ओ ट्राई तो करना बनता है मींस एटलीस्ट आई शुड हैव नॉलेज अबाउट लॉ उसके बाद अभी मेरा पीएचडी में भी एडमिशन हो गया था लेकिन मैंने लिया नहीं एडमिशन मींस सिलेक्शन हो गया था विजेटीआई में स्ट्रक्चर्स में पीएचडी लेकिन लिया नहीं बिकॉज़ अभी लॉ चल रहा है मैं बाई डोमेन जो हूँ ना मतलब मेरा जो पर्सनल इंटरेस्ट वो स्ट्रक्चर्स में है मीन्स अगर स्ट्रक्चर सब्जेक्ट्स पढ़ाना रहे मुझको तो मीन्स मेरा प्रोफेशन ही वही मतलब लास्ट सिक्स ईयर्स मैंने उसको ही डेडिकेट किया स्ट्रक्चर्स को लेकिन ठीक है ना डजंट मैटर हाइड्रोलिक्स भी चलेगा कोई बिकॉज फर्स्ट तो मैं सिविल इंजीनियर ही हूँ ना एंड लॉ तो मेरा मतलब एक करना था मीन्स बोलते ना इच्छा थी बहुत साल से इच्छा थी पहले चलो कर लेते अभी टाइम है लॉ कर लिया मैंने लॉ करने का फायदा ये है कि बीइंग अ सिविल इंजीनियर प्लस लॉयर आई कैन बी एन आर्बिट्रेटर मींस जो भी डिस्प्यूट्स होते हैं लैंड के ऊपर इट कैन बी इजीली सॉल्व इट बाय द आर्बिट्रेटर दैट्स व्हाई एंड नथिंग एल्स उसके सिवाय कोई और इशू नहीं मतलब कोई प्लान नहीं ओके देयर वाज अ इंटरनेट कनेक्शन यू कैन लीव अच्छा एक क्वेश्चन रह गया था राइट एक क्वेश्चन बाकी है अभी प्लीज टेक दिस स्क्रीनशॉट and do it as a homework hello am I audible hello am I audible no wifi band hua please take this question as homework everyone ashwat gupta please reply do ashwat gupta please reply yes sir okay yes sir just take screenshot yes sir yes sir screenshot le liya aap log ne yes sir you audible ये कौन सा है सर